हाँ जी फ्रेंड, ये देखें जी, एक गाड़ी है फॉर्च्यूनर 4 सिलेंडर। ये देखें जी, ये इसका वाल्व ऐसे वेंटिलेशन, और इसको अरेबिक में इसमें बोलते हैं हसास बुखार। ये जो है ना इंजन में साउंड आ रहा था, तो यहाँ पे होता लगा हुआ, ये देखें यहाँ पे होता लगा हुआ। ये अभी चेंज कर दिया है, नंबर का स्कैनर लगता है। ये है 24 से लगाना पड़ता है, तो इसके साथ ये वैक्यूम का पाइप होता है, ऐसे लगता है, ऐसे बैठता है यहाँ पर, ठीक है जी, यहाँ पर। तो अभी इसको चेंज कर दिया अभी अल्हम्दुलिल्लाह, तफी अल्हम्दुलिल्लाह जो है ना अभी इसकी साउंड कम हो गया, पहले इसका साउंड ज़्यादा था। ठीक है जी फ्रेंड, तो ये तरीक़ाकार है चेंज करने का।